हेलो फ्रेंड्स, मम्मी किचन में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज हम बनारस आए हैं और ये देखिए कालिका रेस्टोरेंट में हम लोग बैठे हुए हैं और हमने ऑर्डर किया है मसाला चिकन। और ये इन्होंने देखिए मिट्टी के कटोरे में इसको सर्व किया है और ये देखने में देखिए कितना टेम्पटिंग लग रहा है। और ये हम लोगों ने इसे टेस्ट भी किया है, खाने में भी बहुत ही यम्मी और टेस्टी है। और आप अगर बनारस विज़िट करते हैं तो आप एक बार इस रेस्टोरेंट में अवश्य आएँ और मसाला चिकन अवश्य ऑर्डर करें। और ये देखिए कितना अच्छा है देखने में। आप मेरे अगर इस तरह के वीडियोस आपको देखने हैं तो मेरे चैनल को आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब अवश्य करिए। थैंक यू।